अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राजा शम्स है। हमारा यूट्यूब चैनल है शम्स राजा, जिसमें प्रॉपर्टी के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ हम लोग शेयर करते हैं। हम लोगों ने 5 पल्ले घर से स्टार्ट किया है। 5 पल्ले घर की कितनी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आती है, टोटल उसका खर्चा बताया, किन स्टेप से आप गुजरते हैं, मेरे यूट्यूब चैनल शम्स राजा के ऊपर है। इसी तरह 8 पल्ले का, फिर उसके बाद 10 पल्ले की जो वीडियो है वो हमने साइट पे जाके दिखाया कि जो हमारी साइट्स बन रही हैं, 10 पल्ले का ग्रे स्ट्रक्चर जो हो गया है और जो फिनिशिंग पे है, वो भी आप जो है वो यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। और आज हम आपको एक कनाल घर के बारे में बताएंगे कि टोटल कितना खर्चा आता है। सो डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड डू वॉच माई फुल वीडियो ऑन यूट्यूब चैनल। थैंक यू वेरी मच।